चमन के बनने लगे फिर मेरा कफन, कांटे चमन के बनने लगे। तिरिया चरित्र पुरुषस्य भागम दैवो न जाता को तो मनुष्य। तिरिया चरित्र मतलब औरत का चरित्र और पुरुषस्य भाग्यम पुरुष का भाग्य दैवो न जाना मतलब देवताओं को भी नहीं पता है, को तो मनुष्य, मनुष्य क्या जानता है कब किस पुरुष का भाग बदल जाएगा नहीं पता। तो मेहनत करते रहना।